अष्टमी या नवमी के लिए माता का भोग आज हम बनाने जा रहे हैं। हेलो नमस्कार मेरे प्यारे प्यारे दोस्तों और बहुत बहुत स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। मैं हूँ रश्मि सचान और चलिए चलते हैं आज की वीडियो की तरफ। सबसे पहले हम चने बनाएंगे, तो मैंने यहाँ पर देसी चने जो होते हैं छोटे छोटे वाले, उन्हें 1 कटोरी चने रात भर भिगोकर और अच्छे से धो लिया है। ये अच्छी तरह से भीग गए हैं। तो अब हम यहाँ पर क्या कर रहे हैं, 2 हरी मिर्च ले रहे हैं और इनको बीच से काट देंगे ऐसे। अगर आप ज़्यादा मात्रा में बनाने वाले हैं तो हरी मिर्च भी ज़्यादा लीजिए। साथ ही यहाँ पर मैंने 2 टमाटर लिए हुए हैं, यानी कि यहाँ पर टमाटर की हम प्यूरी बनाएंगे, तो मिक्सी में डाल लीजिए या फिर कद्दूकस कर लीजिए टमाटर को। इसे हम प्यूरी कर लेंगे मिक्सी में। ये देखिए हमारे पास प्यूरी रेडी है। इसके बाद हम प्रेशर कुकर लेंगे। कुकर बनाएंगे, अलग से बॉईल करने की ज़रूरत नहीं है। इस तरह से बनाने में बहुत जल्दी बनते हैं और बहुत सॉफ्ट चने बनते हैं। इसमें मैंने 2 चम्मच तेल डाल दिया है। तेल अच्छी तरह गर्म हो जाएगा तो आधा चम्मच जीरा डाल देंगे। इसके बाद हम इसमें डाल देंगे हरी मिर्च, और हरी मिर्च डालने के तुरंत बाद ही हम इसमें सूखे मसाले डाल लेंगे। हल्दी पाउडर, हल्दी बिल्कुल थोड़ी सी डालनी है क्योंकि हमारे चने पीले नहीं, थोड़े से काले होने चाहिए। लाल मिर्ची पाउडर, धनिया पाउडर और नमक स्वाद के अनुसार, ये सारी चीज़ें डाल लेंगे। इसके बाद में हम इसमें टमाटर की प्यूरी डाल देंगे। अब हम इसको अच्छी तरह से पकाएंगे जैसे नॉर्मल मसाला पकाते हैं, जब तक इसका तेल ना रिलीज़ हो। फ्लेम को मीडियम टू हाई आप रख सकते हैं। जब मसाला अच्छी तरह से पकने लगेगा तो इसमें हम थोड़ा सा गरम मसाला डाल लेंगे। गरम मसाला डालकर अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। इसमें लहसुन और प्याज का इस्तेमाल नहीं करना है क्योंकि हम माता के भोग के लिए वो सब चीज़ें इस्तेमाल नहीं करते हैं, जैसा कि आप सभी जानते हैं, या व्रत में भी हम वो सब चीज़ नहीं खाते हैं, लहसुन और प्याज। अच्छी तरह से मिक्स होने के बाद में हम इसमें चने डाल देंगे। चने को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। हाई फ्लेम पर आधा मिनट तक चने को मसाले के साथ में मिक्स करना है, जिससे कि जो मसाला है वो चने में अच्छी तरह से कोट हो जाए और थोड़ा थोड़ा फ्लेवर भी आ जाए, साथ ही ये अच्छे से फ्राई भी हो जाए। सबसे लास्ट में आधा चम्मच आमचूर का पाउडर डाल देंगे। इससे बहुत ही टेस्टी आपके चने बनेंगे और साथ ही साथ इसमें कालापन भी आएगा। बाद में मैंने थोड़ा सा सोडा डाला हुआ है, यानी कि बेकिंग सोडा। बेकिंग सोडा आपके चने को बहुत ही सॉफ्ट बनाएगा और जल्दी गलाएगा, तो बेकिंग सोडा ज़रूर डालिएगा। देखिए कितने अच्छी तरह से ये मसाले में कोट हैं, एकदम ड्राइनेस बिल्कुल भी नहीं है। तो अब हम क्या करेंगे, बस ये देखिए फ्राई करने के बाद नीचे से अब थोड़ा थोड़ा लगने लगे हैं, तो हम इसमें 1 गिलास पानी डाल देंगे। 1 गिलास पानी डाल के अच्छे से मिक्स कर देंगे। नमक आप चेक कर लीजिएगा, नमक बहुत ज़्यादा तेज़ मत रखिएगा क्योंकि इसमें कोई ग्रेवी नहीं रखनी, हमें बिल्कुल सूखा पकाना है। अब हम ढक्कन बंद कर देंगे और मीडियम फ्लेम पर या स्लो फ्लेम पर हम 6 से 7 सीटी आराम से लगाएंगे, या फिर आप बाद में कुकर को हिला के भी देख सकते हैं। इसमें पानी बिल्कुल नहीं रहना चाहिए। बाद में आप फ्लेम को हाई कर लीजिएगा तो 2 सीटी हाई फ्लेम पर भी आप लगा सकते हैं। कुकर को मैंने दूसरी साइड पे शिफ्ट कर दिया है। अब हम दूसरी तरफ बनाएंगे सूजी का हलवा। इसके लिए एक पैन ले लिया है, पैन में डालेंगे 2 बड़े चम्मच घी। जैसे ही घी थोड़ा सा मेल्ट हो जाएगा, इसमें हम डालेंगे आधा कप सूजी, यानी कि 100 ग्राम से 120 ग्राम के लगभग यहाँ पर मैंने क्वांटिटी ली हुई है। आप आधा कटोरी भी ले सकते हैं या इससे ज़्यादा भी ले सकते हैं। सूजी में घी ज़्यादा डालेंगे तो हलवा बहुत ही अच्छा बनता है। दूसरी तरफ हम इसके लिए चाशनी बना रहे हैं, तो जितना मैंने सूजी लिया है उतनी ही चीनी ली है और उसका 4 गुना पानी लिया है, यानी कि आप जितना सूजी लीजिएगा बराबर मात्रा में चीनी और पानी उसका 4 गुना। मैंने छोटी सी इलायची भी डाल दी है उसमें फ्लेवर देने के लिए। तो उधर हमारी चाशनी पक रही है, इधर हम अपना सूजी भून रहे हैं। सूजी का कलर चेंज हो गया है, बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं हुआ है क्योंकि मैंने ज़्यादा घी में भूना है और धीमी आँच में भूना है। अगर आपको डार्क कलर चाहिए तो आप इसको तेज़ आँच में भून सकते हैं, लेकिन जलने से बचाए रखें। इधर चाशनी पककर तैयार हो गई है। बॉयल आने के बाद में 1 मिनट तक पका लिया था मैंने। अब क्या करेंगे, हम फ्लेम को धीमा ही रखेंगे अभी, और धीरे धीरे करके सूजी में हम सारी चाशनी डाल देंगे। चाशनी तभी डालेंगे जब हमारी सूजी अच्छी तरह से पक जाएगी। अगर आपकी सूजी अच्छे से नहीं पकी अभी तो फिर चाशनी को आप कुछ देर के लिए रख भी सकते हैं, ऐसा नहीं है कि आपको गरम गरम ही डालना है। धीरे धीरे करके मैंने सारी चाशनी डाल दी है, और जो हमने इलायची डाली थी छिलके सहित, उसका छिलका मैंने बचा के रखा, मतलब उसको हम नहीं यूज़ करेंगे। अब फ्लेम को मीडियम कर लीजिए, हाई करने की ज़रूरत नहीं क्योंकि हाई करेंगे तो पानी जल्दी सूख जाएगा और सूजी कच्ची रह जाएगी। चूँकि हलवा हमें थोड़ा गीला बनाना होता है, ये भोग वाला और प्रसाद वाला, इसलिए हम इसमें पानी ज़्यादा इस्तेमाल किया है। हमने 4 गुना पानी इस्तेमाल किया है। आधा कप सूजी के लिए 2 कप पानी का इस्तेमाल किया है और आधा कप चीनी का। बराबर इसे चलाएंगे जिससे कि कोई गुठलियाँ या लम्स ना बने, और बहुत ज़्यादा देर तक नहीं पकाएंगे क्योंकि इतना गरम गरम चाशनी में सूजी तो तुरंत ही पक जाती है।
थोड़ा सा गीला रखना है इसे, कुछ इस तरह का। अब हम गैस को ऑफ कर देंगे क्योंकि हमारा जो हलवा है वो बन चुका है। ठंडा होने के बाद ये काफ़ी सख्त हो जाएगा, आप बाद में देखिएगा, इसलिए अगर अब आप अभी से टाइट बनाएंगे तो बाद में बहुत सख्त हो जाएगा। हलवा और हमारा चना तो बन गया है। अब हम बनाएंगे पूरी। तो पूरी में मैंने डाला हुआ है शक्कर, पिसी हुई शक्कर आधा चम्मच, थोड़ा सा घी और एक छोटी कटोरी गेहूं का आटा लिया हुआ है, आप कोई भी आटा ले सकते हैं। तो शक्कर ज़रूर डालिएगा पिसी हुई आधा चम्मच, बहुत ही बेहतरीन स्वाद आता है, एकदम प्रसाद वाली जैसी पूरियाँ होती हैं वैसे ही बनता है। और पानी डालकर नॉर्मल आटा गूँथ लीजिए, हल्का सा टाइट, यानी कि बहुत ज़्यादा टाइट नहीं, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं। जब तक आटा थोड़ा सा सेट हो रहा है, 2 मिनट के लिए रख दिया है, तो इधर चने खोल के देख लेते हैं। ये देखिए चने कितने ड्राई हैं, बिल्कुल परफेक्ट है जैसे हमें चाहिए था, बिल्कुल भी पानी नहीं बचा है। अगर आपके चने में पानी रह गया हो तो कुकर को खोलने के बाद में आप गैस को ऑन कीजिए, हाई फ्लेम पर बराबर चलाइए तब तक जब तक पानी अच्छी तरह से सूख ना जाए। अब देखिए चने बहुत ही बढ़िया तरीके से गल गए हैं, तो अब हमारे चने पूरी तरह से रेडी हैं। इसे भी हम एक तरफ रख देंगे और अब हम चलते हैं पूरियाँ बनाने की तरफ में। और चने हमारे एकदम परफेक्ट बनकर तैयार हुए हैं। कढ़ाई में मैंने तेल ले रखा है, तेल एक साइड पे गरम हो रहा है, तब तक हम इधर पूरियाँ बेल लेते हैं। तो हम सूखे आटे की मदद नहीं लेंगे पूरियाँ बनाने के लिए, हम तेल का ही इस्तेमाल करेंगे। तो हाथों में तेल लगा लीजिए, इस तरह से आटा चिपकेगा भी नहीं, साथ ही साथ कढ़ाई में जब आप फ्राई करेंगे पूरी तो आपका तेल जलेगा भी नहीं। अब बस छोटी छोटी सी लोई, जैसे कि नॉर्मल हम पूरी बेलते हैं, पतली या मोटी जैसा भी आप पसंद करते हो वैसी पूरियाँ बना लीजिए। बेलन में भी थोड़ा तेल लगा लीजिएगा, सरफेस में भी नीचे थोड़ा तेल लगा लीजिएगा तो चिपकेगी नहीं और पूरियाँ भी आपकी बहुत अच्छी बनेंगी। हल्की सी बड़ी साइज़ की पूरी बनाइएगा, बहुत छोटी नहीं बनाना है क्योंकि हम इसी के ऊपर हलवा चना रख के सर्व करेंगे, तो ज़्यादा छोटी रहेगी तो फिर दिक्कत होगी सर्व करने में भी और खाने में भी। तेल का टेम्परेचर चेक कर लीजिए, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, बहुत ज़्यादा ठंडा नहीं होना चाहिए, एकदम मीडियम हॉट जब होगा तो हम इसमें पूरी डालेंगे। और प्रसाद की जो हम पूरी बनाएंगे उसे ज़्यादा डार्क ब्राउन नहीं करेंगे, यानी कि नॉर्मल जो हम पूरी बनाते हैं उसे हम कितना क्रिस्पी होने तक सेकते हैं, जब ऊपर अच्छा सा डार्क कलर आ जाता है इन्हें हमें एकदम लाइट कलर में ही भूनना है, इसलिए फ्लेम का खास ख्याल रखिएगा। देखिए कुछ इस तरह से, और इसी तरह से सारी पूरियाँ जो भी हैं उन्हें हम फ्राई कर लेंगे फटाफट। तो देखिए घंटे भर में ही आप ये माता का भोग बना सकते हैं, प्रसाद बना सकते हैं। सारी चीज़ें रेडी हैं, हलवा चना पूरी। अब हम इन्हें एक प्लेट में निकाल लेते हैं। तो मेरे पास ये डिस्पोजेबल प्लेट, यानी अगर आपके पास दोने हों पत्तल हो तो उस पर निकालिएगा, थोड़ा सा अच्छा फील आता है, बस इसलिए है। अगर आप चाहें तो नॉर्मल मेटल या फिर जो भी कटोरी और प्लेट आप इस्तेमाल करते हैं घर पे उसका इस्तेमाल भी आप कर सकते हैं। अब हम एक साइड पे क्या करेंगे, एक छोटी सी कटोरी में चने को निकाल लेंगे। चने में बिल्कुल रुखाई नहीं है और गीले भी नहीं है, मसाला जो हमने अच्छी तरह से बनाया था वो बहुत अच्छी तरह से चने में लग गया है, अच्छे से वो लिपट गया है। और दूसरी साइड एक प्लेट पर हम पूरी रख लेंगे, जितनी भी पूरियाँ आपने बनाई हो आप सर्व करना चाहते हो। दूसरी साइड प्लेट में हम हलवा निकाल देंगे और अब आपका प्रसाद रेडी है, आप इसे ले जा सकते हैं और भोग लगा सकते हैं। भोग लगाने के बाद में आप सभी को बांट सकते हैं प्रसाद और खुद भी ग्रहण कर सकते हैं। मुझे उम्मीद है आपको आसान लगा होगा, अच्छा लगा होगा वीडियो। तो वीडियो को मेरे लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और ज़रूर ट्राई कीजिएगा इस बार इस तरह। चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए इसी तरह की अच्छी सी वीडियोस के लिए। मैंने इनको कुछ इस तरह से सर्व किया है, पूरी के ऊपर रख के और गुलाब से गार्निश किया है।